हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि टमाटो राइस कैसे बनाते हैं। तो पहले हम कढ़ाई लेंगे, उसमें थोड़ा सा तेल लेंगे। अब तेल डालने के बाद उसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा मस्टर्ड, थोड़ा सा जीरा और थोड़ा सा उड़द दाल। और अब हम डालेंगे ऑनियंस। ये ऑनियंस थोड़े से ब्राउन हो जाएंगे तब हम उसमें डालेंगे टमाटोस। और टमाटर के बाद हम डालेंगे चिलीज़। चिलीज़ आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए और इसे अच्छे से पकने दीजिए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चिकन मसाला और थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे पके हुए चावल, कुक्ड राइस। अब हम डालेंगे थोड़ा सा सॉल्ट, टर्मरिक और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस मीडियम फ्लेम में जल रहा है। और अब हम डालेंगे कोरिएंडर लीव्स। देखा बनाने में कितना आसान है ये टमाटो राइस। कई बार ऐसा होता है कि हम ऑफिस से आते हैं और हमें कुछ भी खाना पकाने का मन नहीं करता, तब हम ये रेसिपी बना सकते हैं। ये बहुत ही आसान है। आप भी अपने घर पे इसे ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको कैसा लगा।